खांसी और सर्दी संबंधित समस्याओं का इलाज करने के लिए अदरक एक बहुत ही फायदेमंद चीज़ है। सबसे पहले आप चाय का बर्तन लें, उसमें 1 कप या 2 कप पानी डाल लें और साफ़ सुथरी ताज़ी अदरक लें और उसके छोटे छोटे टुकड़े करें या उसे कूट लें और पानी में डाल दें और इसे खूब अच्छी तरह से बॉईल करें। फिर उसके अंदर 1 या 2 चम्मच शहद या हनी डालें और खूब अच्छी तरह से मिक्स करें और उसे छान लें और ये पानी सुबह और शाम इस्तेमाल करें। थैंक यू।